अस्सलाम वालेकुम यार। तो आज मैं सुबह उठा, उसके बाद यूनिफॉर्म वगैरह पहना। यूनिफॉर्म वगैरह पहन के मैं निकल गया कॉलेज के लिए जाते वक्त ये बिल्डिंग है हमारे घर के मतलब ब्लॉक के पास, जो कंस्ट्रक्शन है, अंडर कंस्ट्रक्शन है, जो कि 2-3 साल से बन रही है। मतलब काफ़ी टाइम से अंडर कंस्ट्रक्शन ही है, मतलब जब तक हम यहाँ पे शिफ्ट हुए हैं 3-4 सालों से, तब से ये बन ही रही है। और वो पीछे बिल्डिंग जो है वो नज़र आ रही है आपको, उधर मेरा कॉलेज है उसके पास। और यहाँ सामने एक ढाबा है जिसके साथ से मुझे गुजर के उस मेट्रो स्टेशन तक जाना होता है, जो कि पहला वाला मेट्रो स्टेशन है, जो कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था। ये ढाबे ही एक रास्ता है जहाँ से हम गुजर सकते हैं, क्योंकि दूसरा तो बहुत लंबा पड़ता, तो ये शॉर्टकट समझ ले। इसके बाद जब यहाँ पे आता हूँ तो एस्केलेटर उल्टी साइड पर चल रहा होता है, इसको पता नहीं इससे क्या दुश्मनी है। उसके बाद मैं सीढ़ियों से नीचे उतरता हूँ, और नीचे उतरने के बाद मैं मेट्रो स्टेशन क्रॉस करता हूँ। यहाँ मेट्रो स्टेशन पर रश आज कम ही होता है, वैसे भी कम ही होता है, क्योंकि सुबह सुबह के टाइम इतना ज़्यादा रश नहीं होता, क्योंकि वैसे ही मैं सुबह तकरीबन 6 बजे के 7 बजे के करीब उठ जाता हूँ, निकल जाता हूँ घर से। उसके बाद यहाँ पे आता हूँ तो ये वाली साइड भी बंद होती है एस्केलेटर की। उसके बाद सीढ़ियों से ऊपर जा रहा होता तो यहाँ सीढ़ियों पे किटन बैठी हुई मुझे मिलती है। उसके बाद यहाँ से जाता हूँ तो ये एक पोल मुझे नज़र, कैमरे वाला पोल है, जिसको मैं कल समझ रहा था कि यहाँ पे किसी का फ़ोन गिरा हुआ है, क्योंकि इसके कैमरे के स्पीकर्स में से आवाज़ें आ रही थी कि टेम्परेरी यूज़र और इस तरह की। तो आई थॉट कि यहाँ पे कोई किसी का फ़ोन गिरा हुआ है। उसको मैं ढूंढता रहा, यहाँ में 4-5 मिनट वेस्ट हो गए थे रास्ते में, तो उसमें थोड़ा सा लेट हो गया। और हमारी जो क्लास में जगह थी वो किसी और ने ले ली थी। बहरहाल आज मैंने इसको ज़्यादा गौर नहीं किया, इसको मतलब ज़्यादा लिफ्ट नहीं कराई और इसको इग्नोर किया और आगे चलता रहा। आगे गया तो यहाँ पे एक डीलरशिप थी, मतलब कार्स वगैरह की, जहाँ पे ये BMW, लैंड क्रूज़र, रेंज रोवर वगैरह खड़ी भी थी। इनको देखा और ये भी किसी दिन ले लेंगे, और आगे बढ़ गया। यहाँ से यहाँ पे एक कॉलेज के बिल्कुल साथ एक मस्जिद थी, यहाँ पे अक्सर बच्चे क्रिकेट खेल रहे होते हैं मदरसे के। उसके बाद ये वाला मेट्रो स्टेशन आ गया जहाँ तक मैंने पैदल चलना होता है, और इसके बिल्कुल साथ ही मेरा कॉलेज है। ये कॉलेज का सामने बोर्ड नज़र आ रहा होगा आपको। इधर के बाद मैं क्लास में पहुंचा, क्लास में कोई भी नहीं आया हुआ था, मैं सबसे पहले था आज। यहाँ मैंने बैग रखा, एसी वगैरह चल रहे थे, दोनों एसी ऑन थे, फैंस वगैरह ये लगे हुए हैं। यहाँ थोड़ी सफाई इतना ख़ास नहीं है। यहाँ पे ये बोर्ड है, मतलब इलेक्ट्रिक बोर्ड यूनिट जो होता है, और ये पीछे हमारा क्लास का बोर्ड है। और फिर वो पीछे खिड़की है, में आप हमारा व्यू देख सकते हैं, जो कि खिड़की को गंदगी इग्नोर करना है, क्योंकि ये ज़्यादा सफाई नहीं है, इधर इतनी मिट्टी वगैरह होती है थोड़ी बहुत। तो इसके बाद छुट्टी होगी, छुट्टी होने के बाद मैं वापस मेट्रो स्टेशन के नीचे से क्रॉस करके ऊपर आया, तो यहाँ पे वो एस्केलेटर बंद था, तो फिर से स्टेयर से आया। यहाँ पे आज रोड पे काफ़ी रश था, पता नहीं क्या वजह थी। ऐसे यहाँ पे अक्सर इतना रश नहीं होता। यहाँ पे एक स्टेट लाइफ की बिल्डिंग थी, जो कि मेरे घर के पास ही यहाँ से गुजरा। इसके साथ ही अंडर पास है, जो कि अक्सर इस्तेमाल होता है हमारे लिए। और ये एक वही बिल्डिंग जो सुबह मैं दिखा रहा था आपको, सुबह मैंने देखी थी जाते हुए। और इसके बाद मैं आ गया घर, ये ग्रीनरी इंजॉय करते हुए। ये सामने हमारा ब्लॉक है। ये मेरा नीचे बाइक खड़ा हुआ था, इसके पास से होके मैं आ गया ऊपर। ऊपर आया तो आने के बाद मैं नहाया, और इसके बाद कपड़े वगैरह चेंज करके फ़्रेश हो गया। उसके बाद ये फ्रिज में दही पड़ी थी, ये मैंने दही खा ली। और फिर नमाज़ का टाइम हो गया तो नमाज़ पढ़ ली। नमाज़ पढ़ी और खाना शाना खा के 2-1 घंटे बाद रेस्ट वगैरह करके मैं निकल गया पानी लेने के लिए। मैं सीढ़ियों से नीचे उतरा, नीचे उतर के मैं गया अपने बाइक के पास। मैंने देखा कि बाइक के ऊपर काफ़ी मिट्टी थी, तो मैंने इसके ऊपर कपड़ा वगैरह मारा, क्योंकि 2-1 दिन से ऐसे ही खड़ा हुआ है और यहाँ पे कोई शेड वगैरह तो है नहीं, तो इसके ऊपर मिट्टी आ जाती है। और इसकी थोड़ा साफ़ सफाई करके इसको मैंने स्टार्ट किया। मैंने लॉक वगैरह खोला, लॉक खोल के मैंने इस लॉक को ग्रिल के साथ ही अटैच कर दिया, क्योंकि मैं इसको ज़्यादातर साथ नहीं लेके जाता, क्योंकि मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती। जब ज़रूरत पड़ती है तो उसको ले जाता हूँ। वैसे मैं बाइक के अक्सर आस पास ही रहता हूँ जिस जगह पे, तो वहाँ पे मैं लॉक के लेके नहीं जाता। उसके बाद दूसरा लॉक खोला और बाइक को ऑन किया। उसके बाद जब मैंने बाइक को किक लगाई तो बाइक एक ही किक में स्टार्ट हो गया, क्योंकि ये 24 मॉडल है और इसमें कोई अभी तक मसला नहीं आया।
इसके बाद मैंने ये दोरी जरी कैंस को बाइक के इर्द गिर्द अटैच कर दिया इसी की मदद से, जो कि बाइक के बीच में थी। उसके बाद मैं निकल पड़ा मार्केट गया, पहले उधर जाके मैंने बाइक को खड़ा किया, वहाँ से मैंने एक बोतल ले ली। उसके बाद मैं वापस निकल पड़ा फ़िल्टर की तरफ, जहाँ से मुझे पानी भरना था। वहाँ जाकर मैंने बाइक को खड़ा किया। उसके बाद वहाँ काफ़ी रश था, थोड़ा वेट किया। उसके बाद जब मेरी बारी आई तो मैंने एक कैन को भरा, फिर उसके बाद दूसरे कैन को भरा। इसमें काफ़ी टाइम लगा और तब तक सब लोग चले गए थे बाहर, वक्त गए और ये बाकी फ़िल्टर्स खाली थे यहाँ पर उस वक्त तक। जब ये दोनों कैंस बन गए तो मैंने इनको वापस अपने बाइक पे रखा और फिर निकल पड़ा घर की तरफ। घर पहुंचने के बाद मैंने दोनों कैंस को नीचे उतारा और इनको अलग कर दिया रोप से, क्योंकि इनको ऐसे लेके जाना आसान होता है। और फिर बाइक यहाँ पे ऊपर खड़ा कर दिया था मैंने अपना, और उसके बाद मैं दोनों कैंस को लेके ऊपर आ गया और उसके बाद मैं काफ़ी ज़्यादा थक गया था। मिलते हैं अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़। लाइक एंड सब्सक्राइब।